अभी क्या हुआ था, अभी हुआ था अ, अभी क्या हुआ था कि आवाज़ अभी तक नहीं आ रही थी लैपटॉप से आवाज़ नहीं आ रही थी। तो इसका मैंने एक ट्रबल शूट किया और ट्रबल शूट इंस्टेंटेनियस आप कर सकते हो। उसको करने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ़ ये वाला आइकन दबाना, ये वाला आइकन दबाना और यहाँ सर्च कर देना डिवाइस मैनेजर। क्या सर्च करना है? डिवाइस मैनेजर। क्या सर्च करना है? डिवाइस मैनेजर। ठीक है, डिवाइस मैनेजर सर्च करना और फिर इंटर दबा देना। डिवाइस मैनेजर लिखना फिर इंटर दबा देना। जैसे चालू करोगे आइकन को बड़ा कर लेना और उसके बाद फिर यहाँ पर आना साउंड वीडियो गेम एंड कंट्रोलर, उस पर आना एंड ये वाला जो रियल टेक्स्ट ऑडियो लिखा है उस पर राइट क्लिक करना। राइट क्लिक जैसे करोगे आप यहाँ अनइंस्टॉल डिवाइस कर देना। उसके बाद इसको अनइंस्टॉल कर देना, अपने आप में अनइंस्टॉल हो जाएगा। तो फिर जैसे आप करोगे ये अनइंस्टॉल ड्राइव, यहाँ अब देखो ड्राइव से ये डिवाइस मैनेजर से यहाँ इसका साउंड का ऑप्शन जो होगा हट जाएगा। अब उसके बाद आपने क्या करना है, सब कुछ क्लोज करना है, फिर डायरेक्ट क्या करना है, रीस्टार्ट करना है। पावर बटन दबाना है और फिर रीस्टार्ट कर देना। जैसे रीस्टार्ट दबाओगे थोड़ी देर रिस्टार्टिंग मिलेगा और जैसे रिस्टार्ट हो जाएगा फिर आप देखो। तो अभी रीस्टार्ट हो चुका है। रीस्टार्ट होने के बाद डायरेक्ट फिर से ये वाले आइकन को दबाना है। जैसे दबाओगे तुरंत लिखना है डिवाइस मैनेजर लिखोगे, डायरेक्ट टाइप करोगे, इंटर करोगे और फिर इस पर मैक्सिमाइज़ कर लेना। उसके बाद फिर ये वाला आपको आइकन दिख रहा होगा, ये वाला लिख रहा है लैपटॉप 20NIA-NB2, इसको ये वाला जो दिख रहा है ना आपको, इस पर टैप कर दो। इसको टैप करोगे उसके बाद फिर हाँ, इस पर क्या करना है, ये जो आपको दिख रहा है लैपटॉप, ये जो आपको बताया था ना 20NI, ये सब जो सबसे ऊपर वाला आइकन है उस पर आप क्या करना है, उस पर आप क्या करना है कि राइट क्लिक करना। राइट क्लिक जैसे करोगे फिर आपको यहाँ दिख रहेगा स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंज। जैसे स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंज करोगे उसके बाद फिर क्या आ जाएगा, ऑटोमेटिक जो आपने डिलीट किया था, देखो अभी आपको दिखाऊंगा, जैसे आपने डिलीट किया था अब रियल टेक्स्ट और ऑडियो फिर आ चुका है। अब अगर कोई मैं जैसे कुछ भी मैं चलाता हूँ, अब ये इसका जो ऑडियो होगा आना शुरू हो जाएगा। तो मैं यहाँ सर्च कर लेता हूँ भैया यूट्यूब, और फर्स्ट 1 मिनट मैं आपको दिखाऊंगा। तो उसके करने के बाद जैसे आप इसको रीइंस्टॉल करोगे ना, जैसे स्कैन करोगे फिर यहाँ आपको एक आवाज़ सुनने को मिलेगी, जैसे आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी, सुनाई दे रही, तो हाँ ये आवाज़ आएगी। ठीक है, उसके बाद फिर थोड़ी देर बाद ये आवाज़ बंद भी हो जाएगी। इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी मैं कनेक्ट कर लेता हूँ अपने वाईफाई नेटवर्क से और फिर मैं आपको दिखाऊंगा थोड़ा सा। तो मैंने यहाँ देख लिया थोड़ा सा, तो अभी मैंने यूट्यूब चालू कर लिया है और मैंने किसी भी एक को आपको मैं टच करके दिखा देता हूँ, जैसे ये वाला। अब आवाज़ सुनिए। ओ हीरो, शॉर्ट में थोड़ा एक्शन डाल भाई ना भाई, ठीक है, ओके भाई।